नमस्कार। आइए आज बात करते हैं पुदीना के बारे में। पुदीना को आयुर्वेद में कास, श्वास, हिक्का कहा गया है। यानी कास का मतलब ये है कि यदि आपको खाँसी आ रही है, तो खाँसी में भी राहत देगा। श्वास, श्वसन संबंधी यदि आपको समस्या हो रही है, तो उसमें भी आपको लाभ पहुँचाएगा और इसके अलावा यदि आपको हिचकी लगातार आती है, तो उसमें भी बहुत ज़्यादा ये लाभ मिलता है। अब इसका इस्तेमाल कैसे करना है? आपको लेनी है कुछ पुदीने की पत्तियाँ, इसकी चटनी बना लें और इसमें थोड़ी मात्रा में आप शहद मिला लें। इसको इस्तेमाल करें, आप देखेंगे कि पहली बार के ही इस्तेमाल से जो है आपको बहुत अच्छे लाभ मिलते हैं। धन्यवाद।